ये आज आपको पुटकंडे के बारे में बता रहा हूँ। ये इसका पुटकंडे का सिट्टा होता है। ये अब पकने वाला है, महीने में पक जाएगा। और इसका जो बीज है, ये ऊपर जो सिट्टा कांटा लगा हुआ है, इसको स्टोर करना है। 20-50 ग्राम स्टोर हो जाए, फिर एक छोटी सी मिट्टी की हांडी लेकर, और जो खीरे होते हैं, थेपड़ी होती है गोबर से जो बनी होती है, उसके ऊपर जैसे रख के काफ़ी सारी, और इसको जलाना होता है। और जला के इसकी राख बनाकर सेहत के साथ लेना होता है इसको। ये दमे के लिए बहुत ही गुणकारी जड़ी